الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. وقال تعالى ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن إن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له وإن أصابته سراء شكر فكان خيرا له. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما آمین یا رب العالمین. خواتین و حضرت، آج کچھ بات جو آج کل ہمارے ہاں ملک میں یا پوری دنیا میں حالات چل رہے ہیں کرونا وائرس کے حوالے سے مختصر کچھ باتیں عرض کر دوں گا، اور یہ وہ باتیں ہیں جو علماء کرام اور اکابر اہل علم جو ہیں وہ بیان کر رہے ہیں مختلف فورمز پر، اور آپ تک وہ پہنچ بھی رہی ہیں، لیکن بس یاد دہانی کے لیے کچھ باتیں اپنی یاد دہانی کے لیے اور آپ کی یاد دہانی کے لیے میں آپ کے سامنے عرض کر دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہم پر جو حالات بھی آتے ہیں، جو جس صورتحال سے بھی ہم گزرتے ہیں، اللہ تعالیٰ چاہتے یہ ہیں کہ ہم اس کے ذریعے عبرت حاصل کریں، کوئی نصیحت حاصل کریں، اور اگر کوئی چیز بظاہر ہمیں لگ رہا ہے کہ کوئی ڈیزاسٹر ہے یا کوئی پین اور سفرنگ کا موقع ہے، تو اس کو بھی اپنے لیے ہم ایک بلیسنگ بنا لیں، اس کو بھی اپنے لیے ایک رحمت کا ذریعہ بنا لیں. بات بنیادی طور پر ایک ہی ہے، اس کی کچھ جہتیں ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھنی ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جو قدرت ہے، اللہ کی جو عظمت ہے، اللہ تعالیٰ اس کا اظہار کرتے رہتے ہیں، اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہر دور میں سرکش لوگ پیدا ہوتے رہے، اور بعض اوقات یہ سرکشی کچھ قوموں کے اندر بھی پیدا ہو گئی، اور انہوں نے اللہ کے خلاف بغاوت اور اللہ کے خلاف سرکشی کا اعلان کر دیا. موجودہ دور جس میں ہم رہتے ہیں، اس میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ عمومی سطح پر یہ جو وبا ہے خدا کے انکار کی، خدا کے سامنے سرکشی کی، طغیان کی، یہ بہت بڑھ گئی ہے. یعنی عوام کی سطح پر شاید ایسا کم ہوا ہوگا، یعنی پرانی جو اقوام تھیں اور خاص طور پر جو پروفیٹک ایرا جس کو ہم کہتے ہیں، اس میں بھی یہ نہیں ہوا کہ اللہ کے خلاف بغاوت کر دی گئی. جو سب سے بڑا مسئلہ رہا ہے وہاں پر وہ شرک رہا ہے، اور شرک ظاہر بات ہے سب سے بڑی قباحت ہے، لیکن ہمیں یہ نہیں لگتا کہ لوگوں نے اتنی بڑی تعداد میں اور میس لیول پر کسی ڈیٹی، کسی الہ، کسی خدا کا انکار کیا ہو یا اس کے مقابل اپنی سرکشی کا اظہار کیا ہو. اور جیسے یہ تصور ہے کہ انسان گویا خدا بننے جا رہا ہے، ہومو ڈیوس، یعنی انسان جو کہ خدا بننے جا رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کے نمونے دکھاتے رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس بات کو ظاہر کرتے رہتے ہیں اپنے بندوں پر کہ تم بے چارے ہو، عاجز ہو، لاچار ہو، کمزور ہو، اور تم گویا کچھ بھی نہیں ہو، نا چیز ہو تم. قرآن مجید میں ایک جگہ فرمایا کہ وما یعلم جنود ربک الا ہو، اور کہا کہ تمہارے رب کے لشکروں کو نہیں جانتا مگر وہی. اور اس کے لشکر کیا ہیں؟ اس کے لشکر فرشتوں کے لشکر بھی اس کے لشکر ہیں، لیکن یہ جو ہوا ہے ہمارے ارد گرد، یہ ہوا بھی اللہ کا ایک لشکر ہے. اللہ تعالیٰ نے کتنی ہی قوموں کو بس اس ہوا کے ذریعے ہلاک کر دیا. یعنی کیا کرنا ہے اللہ کو؟ اللہ تعالیٰ ایک خاص مقدار میں، انا کل شیء خلقناہ بقدر،
हमने हर चीज़ को एक अंदाज़े से पैदा किया। ये हवा हमारे इर्द गिर्द है, अल्लाह ताला बस इसकी बाग को छोड़ दें थोड़ी देर के लिए और ये हवा तेज़ हो जाए तो हम देखते हैं कि कई अकवाम इसी झक्कड़ से हलाक कर दी गई। बारिश अल्लाह का एक लश्कर है, बारिश अल्लाह ताला बरसाते हैं, वो रहमत का ज़रिया है, लेकिन यही बारिश अगर कुछ दिन तक मुसलसल होती रहे तो ऐसा लगेगा कि शायद पूरा शहर डूब जाएगा, ज़िंदगी मुअत्तल हो जाएगी, सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। ये जो साउंड है हमारे इर्द गिर्द, अल्लाह ताला इस साउंड को बाज़ औक़ात बढ़ा दे, चिंघार जो है सैहा, बिजली कड़कती है अभी भी हम देखते हैं, थंडर स्टॉर्म जब होता है बहुत ज़ोर से कड़कती है और इंसान के अंदर खौफ पैदा होता है, बस वही अगर कड़क जो है वो 100 गुना 200 गुना 300 गुना हो जाए तो तमाम इंसान ख़त्म हो जाए, तमाम इंसान हलाक हो जाए। तो ये अल्लाह के लश्कर हैं। तो अभी आप देख लीजिए, ये जो कोरोना वायरस है इसके बारे में कहा जाता है कि इसका जो जीनोम साइज़ है वो तकरीबन 27 से 40 जो है वो किलो बेसिस, ये एक उसका आप समझ लें पैमाना है, वो है, या उसकी लेंथ के बारे में किसी ने कहा कि ये 20 नैनोमीटर है, या उसको देखने के लिए जो हमारी आँख की सलाहियत है उसको तकरीबन 1,00,000 गुना बढ़ाया जाता है आलात के ज़रिए, तो वो जो वायरस है वो विजिबल होता है। तो आप देखिए इतनी हकीर तरीन ये मखलूक है अल्लाह की, ये जो वायरस है ये अल्लाह की मखलूक है। तो आप देखिए कि अल्लाह ताला ने एक वायरस के ज़रिए वो कौमें जो अपनी सरकशी के दावे कर रही थी, जिसके बारे में कहा था ताली अल्लाह, अल्लाह पर बड़ाई जतलाना, अल्लाह के सामने किबरियाई का इजहार करना। आबादी के लिहाज से दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क चीन, आप देख लीजिए उसके क्या हालात हैं। ताकत के लिहाज से दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क जो है वो कौन सा है, वो अमेरिका है। आज वहाँ यौम दुआ बनाया गया, यानी वो जो कहते हैं ना कि जब दिया रंज बुतों ने तो खुदा याद आया, तो अब जैसे उनको भी खुदा याद आ रहा है। तो आप देखिए कि अल्लाह ताला दिखा रहे हैं, अल्लाह ताला अपनी कुदरत दिखा रहे हैं और ये बता रहे हैं जो कुरान मजीद में हम आयात पढ़ते हैं ना कि वही यमसस्कल्लाहु बिज़ुर्रिन फला काशिफ लहू इल्ला हू, और अगर अल्लाह ताला जो है तुम्हें कोई नुकसान पहुंचाना चाहे तो उसको दूर करने वाला नहीं है सिवाय उसके। वही युरिद कभी खैरिन फला वादल फजले, और अगर तुम्हारे बारे में किसी खैर का इरादा कर ले तो उसके खैर को भी दूर करने वाला हटाने वाला कोई नहीं। तो इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला अपनी कुदरत दिखा रहे हैं। यहाँ एक बात अर्ज़ कर दूँ, हमारे यहाँ आमतौर पर ये होता है कि जब कोई तकलीफ़, कोई मुसीबत, कोई एपिडेमिक, कोई जलजला, कोई सुनामी वगैरह आता है तो लोग उसके बारे में एक बात बहुत वसूख से कह देते हैं कि ये अल्लाह का अजाब है। ये बात ठीक है कि ताऊन को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पे कहा कि ये अल्लाह का अजाब है, लेकिन फरमाया कि अहले ईमान के लिए रहमत भी है। तो ये बात के मुतायन तौर पर फला जो टर्मोइल आया है, फला जो हादसा हुआ है, क्या ये अल्लाह का अजाब है या अल्लाह की इसके पीछे कोई और हिकमत है, इस बात को कतईयत से बयान पैगंबर कर सकते हैं। पैगंबरों के बाद हम अपना ख्याल जाहिर कर सकते हैं, लेकिन ये जो बहुत जज्म से लोग इस तरह की चीज़ों को अजाब करार दे देते हैं ये रवैया ठीक नहीं है। चीन में हुआ तो फिर लोगों ने इसको थ्योराइज किया और कहा कि वो यगौर मुसलमानों के साथ जुल्म हो रहा है, ज्यादती हो रही है, इसमें क्या शुबा है कि ज्यादती हो रही है, इसमें कोई शुबा नहीं कि इंतहाई जो है वो सफाकी और बर्बरीत का सबूत दिया जा रहा है उनके खिलाफ। लेकिन ये बात कि अब वो कहाँ पर आया, यानी वो जो आप कह लीजिए वबा उस इलाके में तो नहीं फैली, और जहाँ फैली है वहाँ सिर्फ गैर मुस्लिम नहीं है, वहाँ मुसलमान भी हैं, वहाँ छोटे शीरखार बच्चे भी हैं, वहाँ ऐसे लोग भी हैं जो चीनियों के चीनी होते हुए हो सकता है चीनियों के इस इकदाम के सख्त खिलाफ हों। तो इस तरह का स्वीपिंग स्टेटमेंट दे देना अजाब के बारे में ये रवैया ठीक नहीं है। इसी वजह से जब वो उसके बाद ईरान गया तो ईरान के बारे में भी हमारे यहाँ चूँकि मसलकी तौर पर एक मसला है तो वहाँ पर भी कुछ लोगों ने बगलें बजाई कि देखिए जी अल्लाह का अजाब आ गया उन लोगों पर, लेकिन फिर अब वो मुस्लिम ममालिक में आ गया है तो अब जाहिरी बात है कि वो आपका कि जो लॉजिक थी वो जो रैशनेल था वो फिट नहीं बैठे। तो पहली बात तो ये है कि ये चीज़ क्या है, आजमाइश है,
अजाब भी हो सकता है, हम जाहिर बात इसको डिनाई नहीं करते, लेकिन बुनियादी तौर पर क्या है, आजमाइश है, बुनियादी तौर पर क्या है, तंबी है, बुनियादी तौर पर क्या है, इबरत है। यानी वो जो कहा था ना कि खुदी का नशा चढ़ा आप में रहा न गया, खुदा बने थे यगाना मगर बना ना गया। तो कुछ कौमें कुछ अफराद, आपको मालूम है कि इस दौर का सबसे बड़ा जो बुत है वो टेक्नोलॉजी बन चुकी है, और लोगों का ये ख्याल है कि टेक्नोलॉजी के बल पर हम सब कुछ कर सकते हैं और अब हमें किसी मावराई खुदा की ज़रूरत नहीं है, अब हम खुद गोया छोटे मोटे खुदा बनने जा रहे हैं। तो मैं ये अर्ज़ करता हूँ कि इस तरह के जितने भी वाक़यात होते हैं इसमें हम सब के लिए ये इबरत और तंबीह का पहलू है। और फिर गोया जिसको हम कहते हैं ईमान बिलकदर, ईमान बिलकदर का जो मामला है उसको दोबारा अपने जहनों में ताज़ा करने की ज़रूरत है। सूरह हदीद में फरमाया कि मा असाब मिन मुसीबतिन फिल अर्द वला फी अनफुसिकुम इल्ला फी किताबिन मिन क़ब्ल अन नबराहा इन्न ज़ालिका अलल्लाहि यसीर, कि नहीं पड़ती कोई पढ़ने वाली ना इंसानों की जानों में ना ज़मीन में, मगर ये कि हमने उससे इससे पहले ही उसको एक किताब में लिख रखा है और ये अल्लाह ताला के लिए बहुत आसान। और फिर इस बात को याद रखना कि लन युसीबना इल्ला मा कतब अल्लाहु लना, कि हमें हरगिज कोई चीज़ नहीं पहुंच सकती मगर वही जो अल्लाह ने हमारे लिए लिख दी हो वही चीज़ पहुंचेगी। ऐनमा तकूनु युद्रिककुमुल मौत वलव कुंतुम फी बुरूजिम मुशय्यदा, जहां कहीं तुम होगे मौत तुम्हें आ लेगी चाहे तुम जो है बहुत पुख्ता गड़ियों में हो। एक बात तो ये कि अल्लाह ताला कादिर मुतलक हैं, अल्लाह ताला के हाथ में इस कायनात की बाग है, इन्नल्लाह युम्सिकु समावाति वल अर्ज अन तजूला, अल्लाह ताला ने थामा हुआ है आसमानों और ज़मीन को कि ये टले नहीं, ये अपनी जगह से गिरे नहीं, इनको जवाल ना हो। तो इस बात को बार बार हमें याद रखना है। और जिस तरह हमें मालूम है जो सही हदीस है कि जब बच्चा जो है 120 दिन का होता है रहम मादर में तो फिर रिवायत में क्या आता है, सुम युरसलुल मलक मलक, फिर अल्लाह ताला की तरफ से एक फरिश्ता भेजा जाता है, फयनफुख फीह रूह, एक तो वो उसमें रूह फूंकता है, वयुमर बि अरबई कलिमात, और फिर चार बातों की गोया हुक्म कर दिया जाता है, तलकीन कर दी जाती है, गोया कंडीशन कर दिया जाता है। और क्या है, बिकत बे रिज्क ही व अजल ही व अमल ही व शकीयुन अवसाई, कि उसका रिस्क कितना होगा, उसकी ज़िंदगी कितनी होगी, उसका अमल क्या होगा, उसकी डेस्टिनी क्या होगी, उसका अंजाम क्या होगा, वो बदबख्त होगा या खुशबख्त होगा। तो इस लिहाज से इतनी ज़्यादा घबराहट और इतनी ज़्यादा पैनिक जैसा कि कहा गया ये रवैया भी ठीक नहीं है। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर ये बात फरमाई, बहुत खूबसूरत हदीस है, आपने फरमाया ला युग्नी हज़रुम मिन क़दरिन, और एक और रवायत में ला यन्फ़ाउ हज़रुम मिन क़दरिन, के फ़ायदा नहीं देगी, किफ़ायत नहीं करेगा कोई भी हज़र क़दर से। यानी अभी हम देखते हैं कि हमें तदबीर करनी है, हमें असबाब करने हैं, लेकिन सारे असबाब कर लेते हैं लोग, इंतहाई मोहतात रहते हैं, फिर भी किसी वबा या बीमारी का शिकार हो जाते हैं, और लोग बिल्कुल बेतकल्लुफ जो हैं वो हॉस्पिटल्स में जा रहे हैं और कोई मास्क भी नहीं है और उनसे मामला कर रहे हैं और उनको कुछ भी नहीं होता। तो एतिकाद की सतह पर इस बात को वाज़ेह रखना चाहिए कि अल्लाह के नबी ने फरमाया ला अदवा, ला अदवा, कोई मुतादी चीज़ नहीं होती। और चूंकि आजकल हमारा जहन बिल्कुल साइंटिफिक और कॉजेलिटी पर बना हुआ है तो हम समझते हैं कि ये होगा तो लाजमन ये होगा, ये कॉज आएगा तो ये इफेक्ट लाजमन पैदा होगा, इसकी तस्हीह की ज़रूरत है। और इसीलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ला अदवा। जब फिर किसी ने कहा ना कि अल्लाह के नबी हम देखते हैं हमारे ऊँट जो हैं वो दौड़ रहे होते हैं और फिर एक ख़ारिशी ऊँट उनमें आता है और वो सबको ख़ारिशी कर देता है, तो आपने फरमाया कि फमन आदल अव्वल, ये बताओ पहले को किसने ख़ारिशी किया था। तो एक बात है अकीदे को ठीक करना और वो हमें करना चाहिए और ख़ास तौर पे ऐसे मौाक़े पर बार बार अपने आप को ये बात याद करानी चाहिए कि जो अल्लाह चाहेगा वही होगा, माशा अल्लाह कान व मा लम यशा लम यकुन,
जो अल्लाह चाहता है वही होता है और जो वो नहीं चाहता वो नहीं होता। तो एक तो इस बात को हैमर करने की ज़रूरत है। लेकिन अब इसका दूसरा पहलू है, दूसरा पहलू क्या है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तदबीर का हुक्म दिया, हमें हज़र की तलकीन की, हमें एहतियात की जो आप कह दीजिए दावत दी। आपने फरमाया फिर मिनल मजजूम फिरारक मिनल असद, मजजूम से कोढ़ी से जो एक जो है वो कंटेजियस बीमारी थी, लगने वाली बीमारी थी, कहा उससे ऐसे भागो जैसे तुम शेर से भागते हो। और फरमाया कि ला युरिद मुमरिज आला मुसिह, कि किसी मरीज को खासतौर पर इस तरह का मरीज कि जो छूत वाली मरज होता है जिससे जो है वो बीमारी फैलती है, उसको सेहत बंद बंदे पर वारिद ना किया जाए। इसीलिए आपने फरमाया कि इज़ा ताउन के बारे में कहा कि इज़ा समय तुम भी उस दिन, अगर तुम्हें किसी जगह के बारे में मालूम हो कि वहां पर वो है तो फला तदखुलूहा, वहां दाखिल ना हो, और अगर तुम उस जमीन में हो तो वहां से बाहर ना आओ। ये जो क्वारंटाइन का लफ्ज़ हमारे यहाँ बहुत करंटीना, उसका तर्जुमा भी लोग बयान कर रहे हैं, तो ये जो क्वारंटाइन है ये ठीक है, बात शरी एतबार से बिल्कुल ठीक है। सवाल सिर्फ ये हो सकता है कि क्या इसको इतना मैग्नीफाई करने की ज़रूरत थी, क्या इसको इतना ज़्यादा सेंसिटाइज करने की ज़रूरत थी, सवाल बस इस पर उठता है। वरना ये बात कि ये एहतियात करनी चाहिए ये दीनी हुक्म है हमें। इसीलिए उलमा ये बात कहते हैं कि असबाब पर तवक्कुल करना शिर्क है और असबाब को तर्क करना मासियत है। तो आप देखिए कि हमारे यहाँ चूंकि वो इंतहा बहुत बढ़ गई है कि असबाब ही को हमने समझ लिया है कि वो मुअस्सिर बिज़ात है, नहीं, असबाब हमें करने हैं नहीं। इसीलिए हाफिज़ इब्ने क़य्यिम अलैहिर्रहमान ने एक जगह फरमाया ना कि अगर आप असबाब पर पुल तवक्कुल करते हैं तो आप गोया जो है तौहीद पर कदह करते हैं, तौहीद के मामले में कमज़ोरी दिखाते हैं, और अगर आप असबाब इख्तियार करने में सुस्ती करते हैं या गफलत करते हैं तो आप सुन्नत को पर कदह करते हैं, सुन्नत के मामले में गलत रवैया इख्तियार करते हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर मुतवक्किल तो कोई नहीं था ना, लेकिन खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये बातें इरशाद फरमाई। तो मैंने आयत पढ़ी थी कि वला तुल्कू बि अयदीकुम इलत तहलुका, देखो खुद अपने आप को अपने हाथों से हलाकत में ना डालो। अगरचे इसका कॉन्टेक्स्ट जिहाद फी सबीलिल्लाह के हवाले से है लेकिन ये आयत अपने उमूम में भी वैलिड है। तो दो बातें हैं, पहली बात तो ये है कि अल्लाह पर जो एतमाद है और जो तकदीर पर ईमान है उसको ताज़ा करने की ज़रूरत है, उसको बार बार याद रखने की ज़रूरत है। और इसका जो फ्लिप साइड है वो क्या है कि जो तदबीर मुमकिन है, जो भी हालात के अंदर तदबीर है उसके करने में भी कोताही न की जाए। और इसी हवाले से फिर तदबीरें दो हैं बड़ी। एक तदबीर क्या है, अल्लजा इलल्लाह, अल्फरार इलल्लाह, अर्रुजू इलल्लाह, ये भी एक तदबीर है ना, यानी अल्लाह की तरफ से तय है कि भाई बीमारी है और तकदीर में हो कि बीमारी में इस आदमी ने चले जाना है, लेकिन हम आप तो दुआ करेंगे ना, हम तो दुआ के मुकल्लफ हैं। तो एक पहलू ये है जो उलमा बयान कर रहे हैं कि अल्लाह की तरफ रुजू किया जाए, तौबा और इस्तिग़फ़ार की जाए। जो दुआए ज़ुनून है सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम की, जो दुआ है कि ला इलाहा इल्ला अंत सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अस्कारु सबा वल मसा बताए हैं, ख़ास तौर पर बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मा इस्मिही शैउन फिल अर्ज़ि वला फिस समा वहुवस समीउल अलीम, शाम के वक्त अल्लाह के नबी का मामूल था औज़ु बिकलिमातिल्लाहि तामाति मिन शर्रि मा ख़लक, और अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिक मिनल बरसि वल जुज़ामि वल जुनूनि व मिन सय्यिल अस्काम। इस तरह की जितनी भी दुआएँ हैं कि अल्लाहुम्मा आफ़िनी फ़ी बदनी, अल्लाहुम्मा आफ़िनी फ़ी समी, अल्लाहुम्मा आफ़िनी फ़ी बसरी, ला इलाहा इल्ला अंत, तो ये जो सारी दुआएं हैं। और फिर नमाज है, अभी जो बात हो रही थी पैनिक की और जो एक हमारे यहाँ घबराहट फैला दी गई है, कुरान मजीद ने बिल्कुल वाज़े कर दिया है कि क्यों होता है। इन्नल इंसान खुलिका हलुआ, इंसान ऐसा ही है, इंसान एकदम जो है वो थुड़दिलेपन का शिकार हो जाता है, भगदड़ में पड़ जाता है। तो हालत क्या है, इज़ा मस्सहुल शर्रु इज़ा मस्सहुल खैरु मनुआ, जब खैर मिलता है तो रोक रोक के रखता है, व इज़ा मस्सहुल शर्रु जज़ुआ,
और तकलीफ पहुंचती है तो जजा फजा करने लगता है, वावेला करना लगता है। इस जो इन्हिराफ है, ये जो बेइतदाली है, इससे कौन बचेंगे? इल्लल मुसल्लीन, वो लोग के जो नमाज पढ़ने वाले, जो अल्लाह के आगे झुकने वाले हैं, जो अल्लाह की बंदगी में सच्चे हैं, अल्लाह ताला उनको इस तरह की जो पैनिक है और इस तरह की जो घबराहट, जजा और हला है, उससे बचा लेंगे। तो एक मामला तो ये करना है, और दूसरा मामला वही है कि तदबीर करनी। दुआ भी एक तदबीर है, सलाहुल मोमिन कहा गया है, मोमिन का हथियार है, और फिर तदबीर करनी है, और उस लिहाज से भी जो है वो कमज़ोरी का शिकार नहीं होना। और एक बस आखिरी बात, एक तो घबराहट का मामला हो गया, दूसरा अफवाहों की बात हो गई। ये बात बिल्कुल कतई है कि अगर ये कोरोना वायरस आज से 15 साल पहले फैलता तो कुछ भी ना होता, ज़िंदगी चलती रहती, सुकून में लोग ज़िंदगी बसर करते रहते। ये जो सोशल मीडिया है, ये जो व्हाट्सएप है, ये एक बहुत बड़ा दजल है, और ये अल्लाह ताला हमें दिखा रहे हैं कि इन चीज़ों का जो इस्तेमाल है, इसको बगटुट करना और इन चीज़ों को वैल्यू न्यूट्रल समझना, ये कितने बड़े परेशानी का बायस बन जाती है। तो ये सोशल मीडिया वगैरह कुछ भी ना होता तो आप देखते कि सब कुछ ठीक है। हमारे उस्ताद क्या करते थे, कराची में पढ़ाते थे यूनिवर्सिटी में, कि जी हम MQM के ज़माने में ना थोड़ी थोड़ी देर बाद बलवा हो जाता था, फ़लाँ वाक़िया होगा, ख़बरों में आ रहा है कि जी फ़लाँ मसला हो गया, और पूरे शहर में गम गुस्से की लहर दौड़ गई। तो मजाक करते थे कि मैं अपने घर से निकलता था बाइक पर और आराम से मैं सड़कों पे घूमता था, तो मुझे कोई गम गुस्से की लहर कहीं नज़र नहीं आती थी। तो ये बड़ा अहम नुक्ता है कि ये जो हम पैनिक में फैले हुए हैं, ये सब इस वजह से, आज ये सब बंद कर दें तो आप देखेंगे लोग बड़े आराम से ज़िंदगी के मामूलात जो है वो गुजारने लगेंगे। उसमें बस एक तंबीह हमें सामने रखनी चाहिए, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कफा बिल मर्ई इस्मन अन युहद्दिस बिकुल्ली मा समे, कि किसी आदमी के झूठे होने के लिए काफ़ी है कि जो कुछ भी सुने उसको बग़ैर तहकीक के आगे बयान कर दे। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए।